और मैं आपको विश्वास दिलाता हूं, भारतीय रेल ये देश की संपत्ति है, ये भारत माता की संपत्ति है, ये आप सबकी संपत्ति है, ये जनता की संपत्ति है। इसको कोई हाथ नहीं लगा सकता, ये कभी प्राइवेटाइज नहीं होगी। ये आपकी संपत्ति है, आपकी संपत्ति रहेगी। ये पूरा जो गलत प्रचार विरोधी दल करते हैं, इसके बहकावे में आप में से कोई मत आइए।